देखो टाइगर का कैसे खाना खिलाया जा रहा है। तुम्हार ना हो तो तू खिया कल टाइगर के। हाथ से इनको खाना खिलाना पड़ता है। ये बुजुर्ग करे बस सुतिए खटिया पे चाहिए न तकिया आ कूलर रहना चाहला। मन नहीं कि कूलर रहे चाहे ना रहे, इन्हें कूलर चाहिए, तकिया चाहिए और खटिया चाहिए।